जैसे ये वेदर चेंज होता है ना, पता नहीं क्यों कोल्ड कफ हाथ पैर धो के पीछे लग जाता है और 2 दिन से मेरी इतनी बुरी हालत है। और पता नहीं कैसे मेरे फोन को मेरी तबीयत के बारे में पता चल गया और आज ही मुझे जिंजर कैंडी की रील दिखा दी। फिर मैंने सोचा भाई इतने अच्छे मौके पे इतनी अच्छी रील दिखी है तो ट्राई करना तो बनता है। अगर आप भी कोल्ड कफ से परेशान हो तो ये कैंडी जरूर ट्राई कर लेना। ट्रस्ट में मुझे बहुत ज्यादा रिलीफ मिला है। और अगर परेशान नहीं भी हो ना तो भी ये सेव कर लेना, क्योंकि आपको भी पता है आगे कभी ना कभी तो ये जरूर काम आएगी।